फीके हैं सारे शब्द जिसकी परिभाषा के बिना, मुझे उसकी परछाई से सारा जहां पढ़ना है, और दौलत शौहरत पढ़ना सिखाया जा रहा है जीने के लिए, पर फिर भी मुझे मां पढ़ना है। जो कभी मिट ना सके खुद का ऐसा वजूद लिख दूंगा, और जिक्र हुआ कहीं दुनिया की सबसे कीमती चीज का, तो कलम उठाऊंगा और माँ का दूध लिख दूंगा। और दो लाइनें, जो आसानी से मिल जाए वो जायदाद ना बन, लोगों के दिलों में घर बना कायनात ना बन, माना तुम शायरी बहुत अच्छी लिखते हो बेटे, पर सब कुछ लिख सके वो स्याही की दवात ना बन। एक मतलब अपने गांव के बारे में जो लोग बोलते हैं उनके लिए बोलना चाहूंगा, हमारे खिलाफ तो कोर्ट में दुश्मनों का वकील भी आयर हो गया, कि इस गांव सोगर से कैसे कोई शायर हो गया, और अपनी बेइज्जती तो हम फिर भी सहन कर लेते जनाब, पर गांव का नाम सुनते ही फायर पे फायर हो गया। अब क्या तारीफ करूं मैं उसकी, मेरे शब्दों में इतना जोर नहीं, दिल तो बहुतों ने चुराया है पर उसके जैसा कोई चोर नहीं। माना तुम्हारा ख्याल कम रखते हैं, पर जितना भी रखते हैं हम रखते हैं, और अपनी परवाह तो हमें बचपन से ही नहीं, क्योंकि आशिक जवानी में कदम बहुत कम रखते हैं। और हम रिश्ते तो हजार बना देंगे, बनाने के लिए कुछ खास तो हो, हर गेंदा को गुलाब बना देंगे, कोई गेंदा हमारे पास तो। और मतलब दोस्तों के लिए बोलना चाहूंगा, दोस्त की तरक्की देखकर कभी खुद को छोटा नहीं समझा, जिसने मिटाई हो एक पल की भी भूख उस सिक्के को कभी खोटा नहीं समझा, और यूं तो बहुत कुछ जीता है अपनी जिंदगी में मैंने, पर कोई अपना भी नहीं हरा पाए ऐसा खुद को परकोटा नहीं समझा। हम बैठ जाते हैं महफिलों में अक्सर भाइयों के साथ, पर किसी के जिस्म का दाम नहीं लगाते, और हम चाहे जितना बदनाम हो जाएं बड़ी महफिल में, पर दूसरों के ऊपर इल्जाम नहीं लगाते।